बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास नाइन्थ, हाउ आर यू? आई एम मिस शहनाज, योर केमिस्ट्री टीचर, एंड अगेन विद यू विद द न्यू असाइनमेंट एंड द न्यू चैप्टर. आई हैव एक्सप्लेन चैप्टर नंबर वन, दैट वाज इंट्रोडक्शन टू केमिस्ट्री इन माय फर्स्ट वीडियो, एंड द रिलेटेड असाइनमेंट हैड बीन गिवन टू यू, एंड यू हैव कम्प्लीटेड ऑल द गिवन क्वेश्चन आंसर्स रिलेटेड टू दिस चैप्टर. एंड आई हैव चेक्ड ऑल द रजिस्टर्स, इट शोज दैट कि यू आर गेटिंग very well. keep it up students. hopefully the next video, the next assignment will to be very clear to you inshallah. and I have selected chapter number 6 from your book, your textbook. first I have explained chapter number 1, but now I am selecting chapter number 6, that is related to states of matter. students, what is the reason behind it for the selection? the reason is that ke this chapter is quite easy and you have studied in your previous classes before. so in indirect teaching there will not be any kind of the difficulty you feel that. so that's why I'm not selecting the difficult chapters, and because that chapters were related to the numericals and many more formulas, equations, so that will not be easy to explain without board. so inshallah when you will come back to school, then on board inshallah each and everything will be explained to you. so that's why I have selected the easiest chapter for you, for that you can easily understand these all given material easily. okay students, so now let us start chapter number 6, that is states of matter. yes dear students, come on page number 98, see chapter number 6, that is states of matter. this chapter having the explanation about the three states of matter. how many common states of matter are there? nowadays there is a concept, there are four states of matter: solid, liquid, gas and plasma. but because about the fourth state of matter, that is plasma, is not included in our syllabus right now, so that's why we will not discuss about plasma, that is the fourth state. okay, so we have only the three common states of matter, so we will discuss only about the three states of matter in this chapter. before starting the explanation about the states of matter, I will recall the definition of matter. ki what is matter? in the very first line, the definition of matter is written over here on the same page, that is matter is anything that has mass and occupies space. it's quite simple definition. in my first video I explained the definition of matter while explaining the definition of chemistry, that chemistry is the branch of science which deals with the study of matter. so what is matter? matter is anything that has mass and occupies some space. and how many states of matter are there? there are three common states of matter: solid, liquid and gas. okay students, so here you can see that on the next page, that is page number 19, you can see that the states of matter, that is the solid state, liquid state and the gaseous state. so these three states will be discussed in this chapter one by one. okay students, dear students, before starting the explanation about the three states of matter, I would like to explain the kinetic molecular theory, the simple postulates of kinetic molecular theory. what is the meaning of postulates, students? postulates means the important points. okay, means important characteristics or the properties of anything. in urdu I would like to explain ki postulates kya hota hai. postulates ka matlab, hamare paas jo postulates ka actual mean hai students, that means is that ki hum baat karte hain kisi bhi ahem nukte ki, agar to kisi bhi cheez ke hum ahem nukat ki taraf hum jab baat karte hain, uski khaas khaas khoobiyan jab hum bayan karte hain, to unhe hum postulates kehte hain. ठीक है, सो पोस्टुलेट्स हमें, चूँकि मैटर के बारे में डिस्कशन करना है, हमें मैटर डिस्कस करना है, उसकी प्रॉपर्टीज़ डिस्कस करनी है, तो हम मैटर के बारे में जो काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी है उसके इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स या उसके अहम नुकात क्या हैं वो हम इसमें डिस्कस करेंगे, और इन्हीं अहम नुकात के बेस पर स्टूडेंट्स हम सॉलिड, लिक्विड एंड गैस को हम डिस्क्राइब करेंगे. ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास जो इम्पॉर्टेंट
पॉइंट्स हैं उनमें तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहली चीज़ कि मैं आपको बता दूं कि इस थ्योरी को किस बेस पर एक्सप्लेन किया गया। एक्चुअली यू नो दैट कि मैटर इज़ कंपोज ऑफ वेरी टाइनी पार्टिकल्स विच आर कॉल्ड एज मॉलिक्यूल्स, ठीक है ना। मैटर क्या चीज़ है? मैटर दरअसल बहुत सारे छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बनता है जिन्हें हम मॉलिक्यूल्स कहते हैं, राइट। मॉलिक्यूल्स के अंदर अब क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए? इस थ्योरी के अकॉर्डिंगली मॉलिक्यूल्स हमेशा मूवमेंट के अंदर होते हैं, ठीक है। द पार्टिकल्स ऑफ एनी मैटर कैन मूव कंटिन्यूसली और कैन बी इन द मोशन कंटिन्यूसली, इज दैट क्लियर। सो दिस मोशन इज कॉल्ड एज द काइनेटिक। सो वॉट इज मीन बाई काइनेटिक? काइनेटिक मीन्स मोशन और मूवमेंट, मीन्स हरकत में रहना। जब हम किसी मॉलिक्यूल को स्टडी करते हैं तो उस मॉलिक्यूल के पार्टिकल्स की एग्जामिनेशन के दौरान हमें ये चीज़ क्लियर होती है कि वो पार्टिकल्स कंटिन्यूसली हरकत में होते हैं। तो जिसकी बेस पर काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी डिज़ाइन की गई और इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स सेलेक्ट किए गए, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हाईलाइट किए गए, वो क्या थे? नंबर वन, अरेंजमेंट्स, ठीक है, यानी अरेंजमेंट्स ऑफ द मॉलिक्यूल इन मैटर। नंबर टू, मोशंस अमंग द मॉलिक्यूल्स इन मैटर। एंड नंबर थ्री, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द मॉलिक्यूल्स ऑफ मैटर। ओके, यानी अब यहाँ पर हम अरेंजमेंट की बात करते हैं तो अरेंजमेंट का मतलब क्या होगा कि मॉलिक्यूल्स के दरमियान क्या तरतीब है, किस तरतीब से मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के साथ अरेंज हो रहे हैं और एक दूसरे के साथ मिलकर एक ख़ास शेप या स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहे हैं। फिर हम मोशन की बात करते हैं कि इस अरेंजमेंट के दौरान जब मॉलिक्यूल्स आपस में कंबाइन होते हैं, ज्वाइन होते हैं, तो उसके दरमियान कोई स्पेस बचती है या नहीं बचती, या कम बचती है या ज़्यादा बचती है। तो उन अब देखिए, जब अगर हम मूव करना चाहते हैं एक जगह से दूसरी जगह तो हमें मूवमेंट के लिए कुछ स्पेस रिक्वायर्ड होती है। बिल्कुल ऐसे ही जब मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं तो उन्हें भी अपने मूवमेंट के लिए कुछ स्पेस रिक्वायर्ड होती है। अब अगर किसी एक रूम के अंदर या एक अगर एक रूम की कैपेसिटी हमारे पास 50 है तो 50% की है, और अगर वहाँ पर हम मोर देन 70 अगर हम वहाँ पर लोगों को फिलअप कर दें तो क्या वहाँ पर मूवमेंट की स्पेस बचेगी? नेवर। जस्ट लाइक दैट, अगर हमारे पास कोई स्ट्रक्चर है और उसमें तमाम मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के साथ वेरी क्लोज हैं तो वो उसके उन मॉलिक्यूल्स के दरमियान स्पेस नहीं बचेगी या इतनी कम बचेगी कि वो मूवमेंट फ्रीली नहीं कर सकते। तो हमारे पास यही पॉइंट्स हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे कि किस स्टेट के अंदर कौन सी मॉलिक्यूल्स की क्या अरेंजमेंट्स है, मॉलिक्यूल की मोशन क्या है, और इसके अलावा जब मॉलिक्यूल की अरेंजमेंट्स को हम डिस्कस कर लेंगे तो उस अरेंजमेंट से हम इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मॉलिक्यूल्स के दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, यानी वो एक दूसरे के साथ उनका इंटरेक्शन क्या है। जितनी क्लोज स्पेस होगी इंटरेक्शन उतना ही ज़्यादा होगा और उनके अंदर बॉन्डिंग उतनी ही स्ट्रांग होगी और वो बहुत ही स्ट्रांग मॉलिक्यूल्स एक्सेप्ट किए जाएंगे। जितनी ज़्यादा स्पेस होगी मॉलिक्यूल्स उतने ही दूर होंगे और उनके दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होने की वजह से वो स्ट्रांग नहीं बल्कि वीक बॉन्डिंग अपने अंदर रखेंगे, जिसकी वजह से इजीली वो ब्रेक हो सकते हैं, किसी भी वजह से स्क्रैचेबल होते हैं। लेकिन जो स्ट्रांग बॉन्डिंग वाले कंपाउंड्स या मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको ईजिली ब्रेक नहीं किया जा सकता। गॉट इट स्टूडेंट्स? तो ये पोस्टुलेट्स आप लोगों को मैंने एक्सप्लेन किए, दैट पोस्टुलेट्स रिलेटेड टू द काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी। एंड इसमें आपने तीन पॉइंट्स हाईलाइट करने हैं सिर्फ के मॉलिक्यूल, नंबर वन अरेंजमेंट्स, नंबर टू मोशंस, एंड नंबर थ्री फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, गिवन ऑन पेज नंबर 98 इन योर बुक चैप्टर नंबर 6। सो इजीली यू कैन फाइंड आउट ऑन दिस पेज। ओके स्टूडेंट्स, नाउ स्टूडेंट्स सी द प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड स्टेट ऑफ मैटर अकॉर्डिंग टू द काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी। द फर्स्ट स्टेट इज सॉलिड, हैव यू सीन दैट? सो व्हाट आर द characteristics or the postulates of solid according to the kinetic molecular theory? Number one, all the molecules of solid tightly packed with each other. Number one point, that is related to the arrangement. I told you in the molecular theory ke what is the arrangement in the three states of matter. So the first postulate is explaining about the arrangement, that the molecules of solid is tightly packed with each other, so it forms the compact structure. Very hard structure is formed because of the tightly packing of the molecules. Okay, so because of the tightly packed molecule there is no space, so
The second postulate is about the motion, ke what kind of the motion can be in the solid state of matter. So there is the vibrational motion because of not having the enough space between the molecules of solid. Okay students, ke molecules solid ke molecules ke darmiyan chunki koi zyada space nahi hoti, ek dusre se bahut close hote hain, jiski wajah se molecules freely move nahi kar sakte, aur agar thodi si space ki wajah se wo move karenge bhi to back and forth yani aage piche मूवमेंट उनके अंदर होती है जिसको हम वाइब्रेशनल या ट्रांजिशनल मोशन कहते हैं. ठीक है, तो नंबर थ्री पॉस्टुलेट अकॉर्डिंग टू द काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी देयर इज नो इंटरमोल बिकॉज ऑफ नॉट हैविंग द इंटरमोलिक्यूलर स्पेसेस दैट प्रोड्यूस स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग. ओके, क्या हमने बताया कि चूंकि सॉलिड स्ट्रक्चर के दरमियान बहुत ज़्यादा इंटरमोलिकुलर स्पेस नहीं होती, ना होने के बराबर होती है, जिसकी वजह से इनके दरमियान जो बॉन्डिंग होती है वो बहुत ज़्यादा क्लोज होने की वजह से बहुत स्ट्रॉन्ग होती है. ठीक है स्टूडेंट्स, ये देखिए स्टूडेंट्स, ये स्ट्रक्चर मैंने आपके सामने ड्रॉ किया है. दिस स्ट्रक्चर इज अबाउट द सॉलिड द मॉलिक्यूल्स, दीज आर द मॉलिक्यूल्स, यू कैन सी द बबल सर्कल इन द सेंटर. सो दीज आर एक्चुअली द मॉलिक्यूल्स ऑफ सॉलिड एंड दे अरेंजमेंट, यू कैन सी द अरेंजमेंट ऑफ द मॉलिक्यूल्स के All the molecules are arranged compactly with each other. They are tightly packed. Okay, so you can see because of the tightly packing, you can see the small or the tiny spaces I have pointed here. So these are the spaces, students, and these spaces are called as the intermolecular space. ओके, यानी मॉलिक्यूल्स के दरमियान जो थोड़ी सी खाली जगहें होती हैं उन्हें हम इंटरमोलिक्यूलर स्पेसेस कहते हैं. ओके स्टूडेंट्स, सो बिकॉज ऑफ दिस टाइटली पैक्ड स्ट्रक्चर द बॉन्डिंग द केमिकल बॉन्ड इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग इन द स्टेट ऑफ सॉलिड. गॉट इट स्टूडेंट्स, सो दैट वी कैन डिफाइन ऑन द बेसिस ऑफ द डिस्कशन ऑफ दिस वी कैन डिफाइन सॉलिड ईजिली दैट सॉलिड हैज़ डेफिनेट शेप एंड डेफिनेट volume. So it's quite clear definition that solid has definite shape and definite volume. So you will have to write down the definition first, then you can write down the characteristics in your copies. I will explain that how you will write down the question answers when I will explain the assignments. Okay, so first I'm giving you the concept about the states of matter, then listen it very carefully and keep listening while I am explaining the chapter. Students, see the next state of matter, that is liquid, and now see the postulates of liquid over here. According to the kinetic molecular theory, molecules are not tightly packed. You can see that in the previous state, that was the solid, I explained that ke molecules are tightly packed. But in this state, molecules of liquid are not tightly packed. यहाँ पर जो molecules होते हैं liquid के, उसकी arrangement दूर दूर होती है, यानी solid molecules की नस्बत. अगर हम देखते हैं liquid molecules की arrangement, तो वो थोड़ी दूर होती है, just like that. You can see in the diagram कि यहाँ पर आपको molecules, these are the molecules of liquid and they are arranged in a far, okay, as compared to the liquid state, right? The second postulate is molecules of liquid, molecules of liquid move in all directions. You can see that because of having the large intermolecular spaces as compared to solid, they can move freely in all the direction. The direction is not necessary, students. Mostly liquids are also called as a fluid because of the flow. मतलब अगर आप देखें कि liquid को आप अगर आप उसका flow देखते हैं कि किस तरीके से वो move करता है, तो normally अगर हम टॉप से अगर हम लिक्विड को हम मतलब ड्रॉ करना चाहें, तो वो ऊपर से नीचे की तरफ उसकी डायरेक्शन होती है, और अगर हम किसी कैपिलरी के अंदर देखें तो नीचे से ऊपर की तरफ जो है वो लिक्विड्स की मूवमेंट होती है. और अगर हम लिक्विड को ज़मीन पर थ्रो कर दें, तो वहाँ पर क्या होता है कि ज़मीन पर किसी कस्म की कोई ख़ास मतलब आप ये समझ सकते हैं कि किसी ख़ास कस्म की हाइट या उसकी लो स्पेस की मैंशनिंग नहीं होती. तो ऑन द फ्लोर वी वैन वी ड्रॉप द लिक्विड, देन लिक्विड कैन मूव इन ऑल द डायरेक्शन इन अ सर्कुलर पैसेज. ओके, यानी इस तमाम डायरेक्शंस के अंदर जो है वो लिक्विड फैलना शुरू हो जाएगा, और ऐसा नहीं कि टॉप से डाउन या डाउन से टॉप की तरफ मूवमेंट हो रही है, बल्कि अगर हम ज़मीन पर अगर हम लिक्विड डालते हैं तो वो चारों साइड्स पर फ्लो करना शुरू हो जाता है, ऑल डायरेक्शंस के अंदर वो फ्लो करना शुरू हो जाता है. ठीक है ना, अब आप देखिए लिक्विड के मॉलिक्यूल्स के दरमियान जो मैंने आपको स्पेसेस दिखाई हैं कि कितनी ज़्यादा स्पेस आपको नज़र आ रही है, तो इसी स्पेस की वजह से
लिक्विड के अंदर ट्रांजिशनल या वाइब्रेशनल मोशन नहीं होती जैसा कि आपने सॉलिड स्ट्रक्चर के अंदर देखा, बल्कि लिक्विड के स्ट्रक्चर के अंदर जो मोशन होती है वो फ्रीली होती है और वो किसी भी डायरेक्शन के अंदर ईजिली मूव कर सकता है। थर्ड पोस्टुलेट, मोर इंटरमोलिक्यूलर स्पेस, लेस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन देन सॉलिड। इस पोस्टुलेट का मतलब क्या है कि जब आपने सॉलिड स्ट्रक्चर को आपने स्टडी किया था तो आपने क्या देखा था कि वहाँ पर इंटरमोलिक्यूलर स्पेसेस कम थी जिसकी वजह से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा थी। लेकिन अगर आप लिक्विड का स्ट्रक्चर देखते हो तो यहाँ पर आपको क्या चीज़ नज़र आ रही है कि इंटरमोलिक्यूलर स्पेसेस तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इसकी वजह से क्या होगा कि इनका आपस में जो इंटरेक्शन है दूर होने की वजह से, स्टूडेंट्स ये देखिए, दूर होने की वजह से इनके दरमियान जो इंटरेक्शन है वो कम हो जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पर इनकी जो बॉन्डिंग है वो वीक हो जाएगी, बट नॉट वेरी वीक, वीकर देन सॉलिड, ओके, बट स्ट्रॉन्गर देन गैस, क्योंकि गैस के मॉलिक्यूल्स और भी बहुत दूर दूर होते हैं। लेकिन अभी हम चूँकि लिक्विड स्टडी कर रहे हैं तो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स के अंदर जब हम बॉन्डिंग की बात करते हैं तो वो लेस तो हो जाती है, लेकिन बहुत ज़्यादा लेस नहीं। अगर हम कंपेयर करते हैं कंपेयर विद द थ्री स्टेट्स, तो लिक्विड की जो इंटरमोलिक्यूलर फोर्स है वो सॉलिड की नस्बत कम हो जाएगी, लेकिन गैस से अगर हम कंपेयर करते हैं तो वो स्ट्रॉन्ग ही होती है। तो इस तरह से हम सॉलिड की तरह लिक्विड को भी हम डिफाइन कर सकते हैं कि लिक्विड हैज़ नॉट डेफिनेट शेप बट डेफिनेट वॉल्यूम बिकॉज ऑफ फ्लोइंग इन ऑल द डायरेक्शन। लिक्विड हैज़ नॉट एनी प्रॉपर शेप, ओके, जैसे अगर हम लिक्विड को किसी ग्लास के अंदर फिल करते हैं तो लिक्विड की शेप ग्लास की शेप की तरह, किसी बॉटल में फिल करते हैं तो लिक्विड जो है वो एक बॉटल की तरह की शेप रिप्रेजेंट करेगा। अगर हम कैपिलरी के अंदर रखते हैं तो वो कैपिलरी, किसी ट्यूब के अंदर रखते हैं तो वो ट्यूब, किसी भी वेसल के अंदर जब लिक्विड को फिल किया जाता है तो वो उस वेसल की ही शेप ले लेता है, ठीक है, लेकिन उसकी मेजरमेंट की जा सकती है, लिहाजा वॉल्यूम इज डेफिनेट। तो यहाँ पर हम शेप की हम कोई बात नहीं करते कि शेप इज़ नॉट प्रॉपर, इज़ नॉट डेफिनेट, बट वॉल्यूम इज़ डेफिनेट। सो फॉर डिफाइनिंग लिक्विड वी कैन से दैट कि लिक्विड हैज़ नॉट एन डेफिनेट शेप बट इट हैज़ द डेफिनेट वॉल्यूम। यस स्टूडेंट्स, द थर्ड स्टेट ऑफ मैटर दैट इज़ द गैस, ओके। सो गैस, about the gas there's a description mentioned over here that molecules are very far away from one another than liquid and the solid. The molecules of gas are very far away. You can see the structure as compared to solid and liquid. हमने देखा था जैसे कि solid और liquid के अंदर gases किस तरह gas के molecules आपको नज़र आ रहे हैं, जो कि solid और liquid के molecules की नस्बत आपको दूर दूर नज़र आ रहे हैं। तो इस दूर होने की वजह से आप देख सकते हैं कि there is a large distance and you can see that the distance between here and here. So that's why, because of having the distance, there is very low intermolecular attraction, okay. So you can see the postulates about the gas that molecules are very far away from one and other. The second one, they can move in all the directions, okay. So second point is explaining about the movement or the motion, that because of having the distance between the molecules in the gas state or gas molecule, that they can move in all the directions, okay. Now the third one, that's why they have very weak force of attraction and the chemical bonding is very weak as compared to solid and liquid. So we can define gas that gases have neither definite shape and nor definite volume. Okay, like हमने liquid के अंदर तो कहा था ना कि proper उसकी shape तो नहीं होती, लेकिन उसका volume proper होता है, क्योंकि किसी भी vessel के अंदर उसको हम fill up करने के बाद उसको measure कर सकते हैं। But gas के मामले में ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर जो है volume definite, ना तो volume definite होता है और ना ही उसकी shape definite होती है। यानी ऐसा नहीं है कि किसी भी अगर कंटेनर के अंदर उसको फिलअप किया जाए तो वो उस कंटेनर की शेप ले लेता है, उस सिलेंडर की शेप ले लेता है, या किसी भी ट्यूब की शेप ले लेता है, किसी जार की शेप ले लेता है, ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि गैस बहुत ज़्यादा लाइटर होती है और मॉलिक्यूल्स के दूर होने की वजह से ये बहुत तेज़ी के साथ मूव करती है, इसकी मूवमेंट जो है बहुत ज़्यादा फास्ट होती है एज़ कम्पेयर टू लिक्विड, क्योंकि लिक्विड के अंदर भी मूवमेंट होती है, सॉलिड में तो होती ही नहीं है, लेकिन लिक्विड के अंदर मूवमेंट होती है
उससे कहीं ज़्यादा मूवमेंट जो है वो गैस के मॉलिक्यूल के अंदर आप देख रहे हो, क्योंकि इसके मॉलिक्यूल्स बहुत दूर दूर होते हैं, जिसकी वजह से ये लाइटर होती है। लाइटर होने की वजह से आप किसी भी कंटेनर में, किसी भी सिलेंडर में, किसी भी जार में इसको फिलअप करते हो, किसी बॉटल में फिलअप करते हो, तो ये वहाँ से अपने लाइट मास की वजह से लीक होना शुरू हो जाती है, स्किप होना शुरू हो जाती है इन टू द एनवायरमेंट। सो फॉर एग्जाम्पल, आपने अगर कितनी आपने कुछ अमाउंट अगर आपने फिलअप की है किसी भी सिलेंडर के अंदर, कुछ टाइम के बाद जब आप मेजर करोगे तो उतनी अमाउंट उसमें नहीं होगी, कहीं ना कहीं से वो पैसेज अपना बना करके वहाँ से वो स्केप आउट हो जाती है, रिलीज़ हो जाती है, यानी बाहर निकलना शुरू हो जाती है, तो उतनी अमाउंट उसकी नहीं रहती गैस के मॉलिक्यूल के अंदर। आपने ये चीज़ स्टडी की कि मॉलिक्यूल्स के ज़्यादा दूर होने की वजह से उनकी मूवमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा स्पीडअप होती है, बहुत ज़्यादा फास्ट होती है। ओके ओके स्टूडेंट्स, आफ्टर कंप्लीटिंग द डिस्क्रिप्शन ऑफ द 3 स्टेट्स ऑफ मैटर, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, वी हैव अनदर टॉपिक दैट इज़ अबाउट द इंटर कन्वर्जन ऑफ द 3 स्टेट्स ऑफ मैटर। ओके स्टूडेंट्स, आप लोग यहाँ पर बोर्ड पर एक कन्वर्जन का चार्ट देख रहे हैं। इस चार्ट के ज़रिए आप बहुत आसानी के साथ मैटर की तीनों स्टेट्स की कन्वर्जन को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। ओके, सो सॉलिड कैन ईजिली बी कन्वर्टेड इंटू लिक्विड, सिमिलरली लिक्विड कैन ऑल्सो बी कन्वर्टेड इंटू गैस। इन द सेंटर यू कैन सी द एरो, द फर्स्ट आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन अबाउट converting the solid into liquid. Okay students, you can see that here on the over the arrow I have written upon heating, and below the arrow I have written upon cooling, and I have drawn the double headed arrow in between the two states solid and liquid, right? यहाँ पर आपको पहले मैं double headed arrow का मतलब बता दूँ कि जब हम किसी reaction को या conversion को, जब हम किसी process को जब हम explain करते हैं, तो arrow actually reaction की डायरेक्शन को बताता है कि ये इस प्रोसेस की डायरेक्शन किस साइड से किस साइड पर जा रही है। तो यहां पर आपको दो डायरेक्शन नजर आ रही है, एक लेफ्ट टू राइट और एक राइट टू लेफ्ट, यानी ये वो प्रोसेस है जिसमें रिएक्शन दोनों साइड्स पर हो रहा है। जो लेफ़्ट टू राइट आपको नज़र आ रहा है ये फॉरवर्ड रिएक्शन कहलाता है, और जो आपको राइट टू लेफ़्ट नज़र आ रहा है ये बैकवर्ड रिएक्शन कहलाता है, यानी पहले जो डायरेक्शन आप देख रहे हैं वो फॉरवर्ड रिएक्शन है और दूसरी जो डायरेक्शन देख रहे हैं वो बैकवर्ड रिएक्शन है। इट मीन्स दैट कि इफ़ सॉलिड इज़ कन्वर्टिंग इनटू लिक्विड, दैट इट इज़ शोइंग दैट कि लिक्विड इज़ ऑल्सो कन्वर्टिंग इनटू सॉलिड। Got it now? So, यहाँ पर एक चीज़ और मैंने mention की है, अप हेड एरो आपको नज़र आ रहा होगा एंड यहाँ पर आपको डाउन हेड एरो नज़र आ रहा है। यहाँ देखिए, यहाँ पर मैंने लिखा है अपॉन हीटिंग, यानी अगर हमारा जो फॉरवर्ड रिएक्शन है यानी सॉलिड से लिक्विड में जो कन्वर्जन हो रही है उसके लिए हमें हाई टेम्परेचर रिक्वायर होगा, ठीक है ना। एट हाई टेम्परेचर अपॉन हीटिंग देन सॉलिड कैन कन्वर्ट इंटू लिक्विड। Similarly, when we down the temperature, you are looking at the down head arrow, it's showing that के जब temperature लो किया जाता है, डिक्रीज किया जाता है, जिसे हम कह रहे हैं अपॉन कूलिंग, यानी when we down the temperature, then liquid can again be a solid. ओके, यानी अब इसकी बिल्कुल सिंपल एक्सप्लेनेशन क्या है कि जब हम टेम्परेचर ज़्यादा कर देते हैं तो सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, और जब हम टेम्परेचर को लो करते हैं यानी डाउन टेम्परेचर पर आते हैं तो लिक्विड दोबारा सॉलिड स्टेट ले लेता है। आप देख सकते हो कि यहाँ पर जैसे सॉलिड ही कन्वर्जन मैंने लिक्विड में एक्सप्लेन किया, बिल्कुल ऐसे ही लिक्विड गैस में कन्वर्ट हो सकता है। इन द सेम वे अपॉन हीटिंग एट द हाई टेम्परेचर लिक्विड इज कन्वर्टिंग इनटू गैस, एंड अपॉन कूलिंग और एट द लो टेम्परेचर गैस इज कन्वर्टिंग इनटू लिक्विड। गॉट इट नाउ? इट्स वेरी सिंपल कन्वर्जन कि एट हाई टेम्परेचर सॉलिड इज कन्वर्टिंग इनटू लिक्विड, लिक्विड इज कन्वर्टिंग इनटू गैस, एंड एट द लो टेम्परेचर व्हेन वी डिक्रीज द टेम्परेचर गैस इज कन्वर्टिंग इनटू लिक्विड एंड लिक्विड इज कन्वर्टिंग इनटू सॉलिड। इट्स वेरी क्लियर स्टूडेंट्स? ऑल राइट, इसमें कोई डिफिकल्टी आपको नहीं होनी चाहिए, बहुत इजी है। फिर यहाँ पर मैं आपको एक एक फेज दिखा रही हूँ कि जो कन्वर्जन हो रही है। स्टूडेंट ज़रा आप फोकस कीजिएगा काइंडली, सॉलिड जब लिक्विड में कन्वर्ट होता है तो एक प्रोसेस हो रहा है ना, अभी मैंने आपको बताया था, तो इस प्रोसेस का नाम क्या है? इस प्रोसेस को हम कहते हैं फ्यूजन, फ्यूज होना, ठीक है ना। अब फ्यूजन
को एक और भी हम नाम देते हैं मेल्टिंग. ओके, यानी द प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग सॉलिड इनटू लिक्विड इज कॉल्ड एज फ्यूजन. लिसन माई गिवन डेफिनेशन वेरी केयरफुली बिकॉज आई हैव गिवन द डेफिनेशन इन द असाइनमेंट. सो इफ यू विल नॉट लिसन केयरफुली देन यू कैन नॉट राइट डाउन द डेफिनेशंस. ओके, सो आपको ये बहुत गौर से सुनना है कि टीचर आपको क्या एक्सप्लेन कर रही है. फ्यूजन क्या है? फ्यूजन इज द प्रोसेस इन विच सॉलिड इज कन्वर्टिंग इन टू लिक्विड. ओके, सो फ्यूजन और मेल्टिंग इज द सेम एंड द टेम्परेचर इज रिक्वायर्ड बिकॉज आई एक्सप्लेन दैट अपॉन हीटिंग द प्रोसेस इज गोइंग ऑन. तो यहाँ पर टेम्परेचर रिक्वायर्ड. स्टूडेंट्स आई एम फोकसिंग MP. What is MP? MP is the melting point. Okay, so point means the temperature, the specific temperature at which the process is started. Got it now? वो खास temperatures जिस पर के melting का process start होता है, solid लिक्विड में मेल्ट होने लगता है, कन्वर्ट होने लगता है, उस टेम्परेचर को हम मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं. ठीक है, सिमिलरली वो टेम्परेचर जिस पर लिक्विड गैस में कन्वर्ट हो रहा है हम उसको बॉइलिंग पॉइंट कहेंगे. BP स्टैंड्स फॉर बॉइलिंग पॉइंट. ओके, अच्छा यहाँ पर आपको कन्वर्जन, आपको यहाँ पर तीन प्रोसेसेस मैंने यहाँ पर लिखे हैं. नंबर 1 एवोपरेशन, नंबर 2 बॉइलिंग एंड नंबर 3 वेपराइजेशन. तीनों प्रोसेस में सेम चीज़ हो रही है, यानी लिक्विड गैस में कन्वर्ट हो रही है. ओके, तो अब सबसे पहले देखिए, जब हम हीट एनर्जी बढ़ाते हैं, लिक्विड कन्वर्ट होने लगता है, उसमें से गैस के आपको फ्यूम्स निकलते हुए नज़र आते हैं. सो एट द स्टार्टिंग देयर इज नॉट टेम्परेचर रिक्वायर्ड. आपको वहाँ पर टेम्परेचर कोई स्पेसिफिक देना ज़रूर नहीं है. एट एनी टेम्परेचर द फ्यूम्स स्टार्ट टू अपेयर. ओके, अपॉन हीटिंग, जैसे ही आप हीट एनर्जी बढ़ाते हो, लिक्विड के मॉलिक्यूल्स जो हैं वो गैस में कन्वर्ट होना शुरू हो जाते हैं. एट द इनिशियल स्टेप द प्रोसेस इज कॉल्ड एज द एवोपरेशन. गॉट इट नाउ? एंड व्हेन द बबल्स आर स्टार्टिंग टू प्रोड्यूस कंटिन्यूअसली, सो द प्रोसेस इज कॉल्ड एज द बॉयलिंग. ओके, एट द हाई टेम्परेचर. सो व्हेन द टेम्परेचर इज राइजिंग देन द बॉयलिंग एवोपरेशन इज कन्वर्टिंग इन टू बॉयलिंग एंड बॉयलिंग रिक्वायर्स सम स्पेसिफिक टेम्परेचर. यानी जैसे एवोपरेशन मैंने आपको कहा कि किसी भी टेम्परेचर पर ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, बॉइलिंग किसी भी टेम्परेचर पर स्टार्ट नहीं होता जब तक एक पर्टिकुलर टेम्परेचर तक नहीं पहुंच जाता. गॉट इट स्टूडेंट्स? वेरी क्लियर एंड इट्स वेरी इजी. आई होप आई एम यूजिंग द उर्दू वर्ड्स स्पेशली फॉर यू स्टूडेंट्स ताकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए. अब देखिए यहां पर आ जाते हैं हमारे पास वेपराइजेशन. वेपराइजेशन क्या है कि जब वेपर्स बनना शुरू हो जाए, यानी अब इस प्रोसेस के अंदर हम क्या कहते हैं कि जब एवोपरेशन स्टार्ट, सबसे पहले एवोपरेशन स्टार्ट होती है, देन बॉइलिंग स्टार्ट होती है, उसके बाद वेपर्स बनना शुरू हो जाते हैं. तो लिक्विड के वेपर्स जब बनना शुरू हो जाएं, देन एट दैट स्टेज वी कैन से दैट द वेपराइजेशन प्रोसेस इज स्टार्टेड. ओके स्टूडेंट्स, सो यू हैव सीन द कन्वर्जन ऑफ सॉलिड टू लिक्विड, लिक्विड टू गैस. नाउ द प्रोसेस इज रिवर्स, मींस वी आर गोइंग बैक. लाइक द फॉरवर्ड रिएक्शन तो हमने स्टडी कर लिया, अब हम देख रहे हैं बैकवर्ड रिएक्शन जिसमें जो स्टेट्स हैं वो राइट टू लेफ्ट होंगी. यानी गैस पहले सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हुआ था, लिक्विड गैस में कन्वर्ट हुआ था. अब सिमिलरली हम इसको इस तरह देखें, गैस जो है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो रही है और लिक्विड सॉलिड के अंदर कन्वर्ट कैसे हो रही है. ठीक है, यहाँ पर आप देखो कि हम मैंने यहाँ पर लिखा है अपॉन कूलिंग व्हेन वी डाउन द टेम्परेचर गैस इज कन्वर्टिंग इनटू लिक्विड. सो द प्रोसेस व्हेन गैस इज कन्वर्टिंग इनटू लिक्विड द प्रोसेस इज कॉल्ड एज द लिक्विफिकेशन. व्हाट इज द नेम ऑफ द प्रोसेस? लिक्विफिकेशन. सो लिक्विफिकेशन इज द प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग गैस इनटू लिक्विड. दिस प्रोसेस इज ऑल्सो कॉल्ड एज द कंडेंसेशन. ओके, एंड लिक्विड इज ऑल्सो कन्वर्टिंग इनटू सॉलिड. द प्रोसेस इज कॉल्ड एज द सॉलिडिफिकेशन एंड सॉलिडिफिकेशन इज ऑल्सो कॉल्ड एज द फ्रीजिंग एंड द टेम्परेचर एट विच फ्रीजिंग इज स्टार्टिंग द टेम्परेचर इज कॉल्ड एज अ फ्रीजिंग पॉइंट. FP रिप्रेजेंट्स फ्रीजिंग पॉइंट. ओके, आई एक्सप्लेन अबाउट द इंटर कन्वर्जन ऑफ द थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर डायरेक्टली, लाइक सॉलिड इंटू लिक्विड, लिक्विड इंटू गैस, देन गैस इंटू लिक्विड एंड लिक्विड इंटू सॉलिड. इट मीन्स दैट आपने एक चीज़ नोटिस की कि सॉलिड गैस में कन्वर्ट हो रहा है तो भी पहले उसको लिक्विड में कन्वर्ट होना है, गैस अगर सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है तो भी उसको पहले किस में कन्वर्ट होना पड़ रहा है? लिक्विड के अंदर. ओके स्टूडेंट्स, इट मीन्स दैट कि लिक्विड इज द इंटरमीडिएट स्टेट ऑफ मैटर. ओके, लिक्विड इज द इंटरमीडिएट स्टेट ऑफ मैटर.
ठीक है, इन एनी काइंड ऑफ द कन्वर्जन फर्स्ट ऑफ ऑल एनी स्टेट मस्ट बी इन द लिक्विड, देन इट विल कन्वर्ट इन टू द नेक्स्ट स्टेट. ओके, बट हमारी अर्थ क्रस्ट पर कुछ ऐसे भी सब्सटेंसेस मौजूद हैं जिनकी प्रॉपर्टी ये है कि वो सॉलिड से लिक्विड में नहीं आते बल्कि डायरेक्ट सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं. यू आर लुकिंग एट द एरो हेड के सॉलिड से डायरेक्ट वो जा रहे हैं गैस के अंदर विदाउट कन्वर्टिंग और विदाउट टेकिंग द शेप ऑफ द लिक्विड. ओके, यहाँ पर कुछ ऐसे भी सब्सटेंसेस मौजूद हैं जो डायरेक्ट सॉलिड से गैस में कन्वर्ट होते हैं. उन सब्सटेंसेस को हम कहते हैं सबलाइम्स. वॉट वी आर सेइंग दैट दे आर कॉल्ड सब लाइम्स. ओके, एंड वॉट आर द सबलाइम्स? सबलाइम्स फॉर एग्जाम्पल आयोडीन, फॉर एग्ज़ाम्पल आयोडीन, फॉर एग्ज़ाम्पल अमोनियम क्लोराइड NH4Cl. आई एम राइटिंग द केमिकल फार्मूला फॉर दिस. अमोनियम क्लोराइड, ड्राई आइस, दे आर द सब्सटेंसेज ऑन द अर्थ विच कैन नॉट कन्वर्ट इन टू लिक्विड फर्स्ट. दे विल कन्वर्ट डायरेक्टली फ्रॉम सॉलिड टू गैस. एंड द प्रोसेस इन विच any solid matter is converting into gas directly without converting into liquid is called as the sublimation. What is the name of the process? Sublimation. Okay students, so in this way you can explain or you can describe the conversion of solid to liquid, liquid to gas, gas to liquid, liquid to solid. So it's very easy. Okay, okay students, now come on page number 100. The next topic is diffusion. What is diffusion? Diffusion is the spreading of a substance through medium like air or liquid is called diffusion. Okay, so diffusion एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें कोई भी गैस चाहे वो एयर के थ्रू मूव करे या लिक्विड के थ्रू मूव करे वो आसानी से मिक्सअप हो जाती है. यानी मिक्सिंग ऑफ द सब्सटेंसेस ऑफ द मॉलिक्यूल्स इनटू द एयर और द लिक्विड इज कॉल्ड एज द डिफ्यूजन. ओके, सो सबसे पहले हमें जो इंट्रोड्यूस करवाया था, यानी सबसे पहले जो हमें ये स्टेटमेंट हमारे पास इंट्रोड्यूस करवाने वाले साइंटिस्ट थे वो कौन थे? जो थॉमस ग्रहम. ओके, यू कैन सी दैट थॉमस ग्रहम इन 1846. ओके, सो ही इंट्रोड्यूस्ड अबाउट द स्टेटमेंट अबाउट द मूवमेंट ऑफ द और डिफ्यूजन ऑफ द मॉलिक्यूल दैट द रेट ऑफ डिफ्यूजन ऑफ अ गैस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर रूट ऑफ इट्स स्मॉलर मास और डेंसिटी. ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पर इन्होंने हमें क्या कहा? इनवर्सली प्रोपोर्शनल एक वर्ड यूज़ किया. इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या है कि कोई भी अगर एक प्रॉपर्टी इंक्रीज होती है किसी भी मैटर की तो उसकी दूसरी प्रॉपर्टी डिक्रीज होती है. अगर एक प्रॉपर्टी डिक्रीज हो रही है तो दूसरी प्रॉपर्टी इंक्रीज होगी, यानी इनवर्स प्रोसेस होगा. ठीक है, तो यहाँ पर साइंटिस्ट ग्रहम्स ने हमें क्या बताया कि अगर किसी भी सब्सटेंस का मास बहुत ज़्यादा है तो उसकी मूवमेंट स्लो हो जाएगी, और अगर किसी मैटर का मास बहुत कम है तो उसकी मूवमेंट उतनी ही ज़्यादा फास्ट रहेगी. यानी किसी भी सब्सटेंस की मूवमेंट जो है, यानी डिफ्यूजन जो रेट है उसका, वो उसके मोलर मास या उसकी डेंसिटी या उसके वेट पर डिपेंड करता है. ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंगली हम बहुत आसानी के साथ इस चीज़ को रिकग्नाइज़ कर सकते हैं कि कौन सी गैसेज जो हैं वो जल्दी डिफ्यूज़ हो जाती हैं और कौन सी देर में डिफ्यूज़ होती हैं. यानी जितनी भी लाइटर गैसेस होंगी वो बहुत तेज़ी के साथ डिफ्यूज़ होती हैं, और जितनी भी हैवी गैसेस होती हैं वो थोड़ा टाइम लेती हैं डिफ्यूज़ होने में किसी भी एनवायरनमेंट के अंदर. जैसे अगर मैं हाइड्रोजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड की बात करती हूँ तो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूलर मास होता है 2, और कार्बन डाइऑक्साइड की बात करती हूँ तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो मॉलिक्यूलर मास है वो 44 होता है. तो 2 ग्राम ज़्यादा है या 44 ग्राम ज़्यादा है, ये आप आराम से रिकग्नाइज कर सकते हो. अगर मैं आपसे कहती हूँ कि अमंग दीज टू गैसेज विच गैस विल बी डिफ्यूज़ फास्ट, तो आप ईजिली कह सकते हो कि हाइड्रोजन गैस विल डिफ्यूज़ फास्ट because its molecular mass is low. Okay, like that last topic hamara Brownian movement, aap dekh rahe ho page number, come on page number 101, the Brownian movement. Brownian movement ek biologist scientist the, botanist the, Robert Brown. Okay, Robert Brown, he was the botanist. inhone
मॉलिक्यूल्स के दरमियान एक मूवमेंट, एक स्पेसिफिक मूवमेंट स्टडी की, और उस मूवमेंट को उन्होंने इस तरह से डिफाइन किया कि अ कंटिन्यूस रैपिड जिगजैग मोशन ऑफ द सस्पेंडेड पार्टिकल थ्रू द मीडियम। ओके, इस किस्म की मूवमेंट जो उन्होंने स्टडी की, तो ये ख़ास मूवमेंट थी जो कि अमंग द मॉलिक्यूल्स एक बिल्कुल स्पेशलाइज करती है। इस मूवमेंट को इन्हीं साइंटिस्ट के ऑनर में उस मूवमेंट को नाम दिया ब्रॉनियन मूवमेंट। सो What is Brownian movement? Brownian movement is a continuous, rapid, zigzag and continuous, rapid, zigzag movement of the suspended particles. तो इस movement को सबसे पहले scientists ने explain किया, उन्होंने इसके लिए एक छोटा सा experiment perform किया और उस experiment में इन्होंने इस बात को प्रूव किया कि किस तरीके से molecules move करते हैं। इसके बाद स्टूडेंट्स, आप लोग अपने असाइनमेंट की तरफ आ जाइए क्योंकि चैप्टर की एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हो चुकी है, और इसके बाद आपने असाइनमेंट्स पर जैसे जैसे आपको इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं आपने उसके अकॉर्डिंगली अपना वर्क कंप्लीट करना है। ओके स्टूडेंट्स, आप देख सकते हो कि यहाँ पर चैप्टर नंबर मैंशन किया है, स्टेट्स ऑफ मैटर क्वेश्चन आंसर्स, जैसे आपको नोट दिया है नोट को आपने बगौर पढ़ना है और आपने उस नोट में दी गई इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है। ठीक है, इसमें जैसे फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 लिखा है डिफाइन मैटर व्हाट आर द पोस्टुलेट्स ऑफ काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी। इसके लिए मैंने आपको पेज नंबर मेंशन कर दिया है कि फॉर द आंसर यू कैन सी पेज नंबर 98, डेफिनेशन इज रिटन एट द फर्स्ट लाइन एंड द थ्री पोस्टुलेट्स आर रिटन ओवर लाइक अरेंजमेंट, मोशन एंड फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। आपने इनकी हेल्प से अपने आंसर को कंप्लीट करना है। देन सी द सेकेंड क्वेश्चन, डिफाइन सॉलिड, लिक्विड, गैस एंड राइट डाउन the characteristics according to the molecular theory, kinetic molecular theory। यहाँ पर भी आपको note given है, इस note के accordingly आपने instructions को follow करना है और जिस तरीक़े से आपको explain गया, page number बताया गया है, बिल्कुल वैसे ही आपने अपना work complete करना है, क्योंकि explanation मैं complete कर चुकी हूँ। आपको अगर कोई point difficult लगता है और आप समझते हो कि ये चीज़ अभी भी clear नहीं है, then again आपने rewind करके video को देखना है। ठीक है, then come on the next page, see question number, on the same page see question number 3, how liquid is converted into gas, so the conversion method abhi maine aapko explain kiya, then you can see the conversion method from here, you can take out the note and here the answer in the first paragraph, question number 3 answer is on the first paragraph of interconversion of three states of matter, and you can see the question number 4 describe the interconversion of solid, the answer of this question is on the same page, page number 99, the second paragraph। okay, so बहुत छोटा लिखिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं, like when a solid is heated, यहाँ से आप स्टार्ट करेंगे और आप देख लीजिएगा कि बहुत ज़्यादा इसको आगे नहीं लेकर जाना है। आपने जहाँ पर कंप्लीट हो रहा है आपका लाइक स्टार्ट मेल्टिंग तक, तो आप बस मेल्टिंग तक ही रखिएगा। सही है, आपको इसको बहुत सोच समझ के इसका आंसर एक्सप्लेन करना है, जितना टीचर ने एक्सप्लेन किया सिर्फ आप वहीं तक रहेंगे। गॉट इट नाउ। अब इसके बाद आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपने खुद से करना है, मैं बुक से भी रेफरेंस दूंगी अभी। इसमें आपको क्या करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है बोर्ड एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। यहां पर आपको डिफाइन करना है सब्लिमेशन, अभी मैंने एक्सप्लेन किया लेक्चर में, फ्यूजन, एवोपरेशन, बॉइलिंग पॉइंट, एवोपरेशन, ये तमाम डेफिनेशंस मैंने अभी आपको बोर्ड पर भी एक्सप्लेन की, एंड यू कैन सी ऑन पेज नंबर 99 यहाँ पर आपको सब्लिमेशन की डेफिनेशन, यहाँ पर आपको फ्यूजन की डेफिनेशन, एंड ऑन पेज नंबर 100 यू कैन सी द डेफिनेशन ऑफ एवोपरेशन, बॉइलिंग पॉइंट एंड एवोपरेशन, ईच एंड एवरी डेफिनेशंस आर मैंशन ऑन पेज नंबर 99 एंड 100। ओके स्टूडेंट्स, सो इट्स वेरी सिंपल, यू कैन फाइंड आउट द आंसर्स ऑन योर बुक, and I have mentioned the page numbers in the assignment। okay, and see question number 6, define diffusion state and explain the law of diffusion। यहाँ पर भी मैंने बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर दिया कि डिफ्यूजन क्या होता है, डिफ्यूजन सेकंड पैराग्राफ में लिखी हुई डेफिनेशन है, लॉ ऑफ डिफ्यूजन का स्टेटमेंट आप देख रहे हो, दिस लॉ स्टेट्स, यहाँ से आप लिखेंगे स्टेटमेंट, और एक्सप्लेनेशन एग्जाम्पल जो है ये वाली लाइन्स आपने लिखनी है यहाँ से। ठीक है, इसको बहुत गौर से देखिएगा, कहीं भी कोई कन्फ्यूजन है दोबारा देखिएगा। सी क्वेश्चन नंबर 7, क्वेश्चन नंबर 7 इज़ अबाउट डिफाइन ब्रॉनियन मूवमेंट, एक्सप्लेन इट। तो इसका आंसर अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया, कम ऑन पेज नंबर 101, यहाँ पर आपको ब्रॉनियन मूवमेंट नज़र आ रही है। ब्रॉनियन मूवमेंट की आप लोगों ने सेकंड पैराग्राफ लास्ट लाइन आपने यहाँ से स्टार्ट करनी है, अ कंटिन्यूस रैपिड जिगजैग मोशन ऑफ सस्पेंडेड पार्टिकल, यहाँ से लेकर आपने यहाँ तक मोशन तक आपने डेफिनेशन लिखनी है, और एग्जाम्पल के बजाय आपने यहाँ पर हेडिंग देनी है एक्सप्लेनेशन, यहाँ पर आप लोगों को हेडिंग देनी है
एक्सप्लेनेशन की, ठीक है। इस एक्सप्लेनेशन की हेडिंग के बाद आप लोगों ने ये पूरी एग्जांपल एज इट इज़ अपनी कॉपीज के अंदर नोट डाउन करनी है, ठीक है। उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको बहुत अच्छे से पूरा लेक्चर समझ में आ गया होगा, पूरा चैप्टर की एक्सप्लेनेशन क्लियर हो गई होगी, असाइनमेंट अपनी कॉपीज़ पर कैसे करना है ये तमाम चीज़ें समझ में आ गई होगी और किसी किस्म की कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। होपफुली आप इसे बहुत अच्छे से कम्प्लीट करके मुझे सबमिट करवाएंगे चेकिंग के लिए। विश यू बेस्ट ऑफ लक, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।